दोस्तों का मिलन हामजा, अली, अयान, शानी और अलाग एक पार्क में मिलते हैं और अपने दिन की योजना बनाते हैं। सीन 2, पिकनिक की योजना। वे एक पिकनिक की योजना बनाते हैं और एक सुंदर जगह पर जाने का फैसला करते हैं। सीन 3, पिकनिक पर जाना। वे पिकनिक पर जाते हैं और वहाँ उन्हें बहुत मज़ा आता है। सीन 4, खाना खाना। वे खाना खाते हैं और एक दूसरे के साथ बातें करते हैं। सीन 5, तूफान का आना। तूफान आ जाता है और वे डर जाते हैं। सीन 6, पेड़ के नीचे छिपना। वे एक पेड़ के नीचे छिप जाते हैं और तूफान के गुजरने का इंतज़ार करते हैं। सीन 7, हामजा की बातें। हामजा अपने दोस्तों को शांत करने की कोशिश करता है और उन्हें कहता है कि वे एक साथ हैं और एक दूसरे की रक्षा करेंगे। सीन 8, दोस्तों का सहयोग। दोस्त एक दूसरे का सहयोग करते हैं और तूफान के गुजरने का इंतज़ार करते हैं। सीन 9, तूफान का जाना। तूफान जा जाता है और वे वहाँ से निकलते हैं। सीन 10, घर वापसी। वे अपने घरों को वापस चले जाते हैं और बहुत खुश होते हैं कि वे एक साथ थे। सीन 11, दोस्ती की महत्ता। वे दोस्ती की महत्ता को समझते हैं और एक दूसरे के प्रति आभारी होते हैं। सीन 12, भविष्य की योजना। वे भविष्य की योजना बनाते हैं और एक साथ और अधिक समय बिताने का फैसला करते हैं। सीन 13, अली की बातें। अली अपने दोस्तों को कहता है कि वे एक दूसरे के लिए हमेशा खड़े रहेंगे। सीन 14, अयान की बातें। अयान अपने दोस्तों को कहता है कि वे एक दूसरे की मदद करेंगे और एक साथ मजबूत रहेंगे। सीन 15, शानी की बातें। शानी अपने दोस्तों को कहता है कि वे एक दूसरे के प्रति वफादार रहेंगे। सीन 16, अलाग की बातें। अलाग अपने दोस्तों को कहता है कि वे एक दूसरे के साथ हमेशा खुश रहेंगे। सीन 17, दोस्तों का मिलन। दोस्त एक बार फिर से मिलते हैं और एक साथ समय बिताते हैं।